रात को बहुत ज्यादा बारिश होने के कारण दूसरे गांव में बादल फट गए। जैसे ही हम 3 दोस्त वहां पहुंचे, हमने देखा दुकानों के अंदर पानी पत्थर सब कुछ भर चुका था। हिमाचल में तबाही रुकने का नाम ही नहीं ले रही। कुछ दिनों तक बारिश रुक गई थी, बट रात को जैसे ही बारिश हुई तो इस छोटे नाले ने विशाल रूप ले लिया। आखिर ये सब हुआ कैसे? इसके लिए मैं और मेरे दोस्त नाले से होकर ऊपर की तरफ जाते हैं ताकि हम देख सके असली वजह क्या। तभी मेरे दोस्त को फ्लड का लेवल दिखता है। ये नाला नीचे से लगभग 100 फीट चौड़ा हो गया है, बट जहाँ से ये फ्लड आया है वो रास्ता बहुत तंग है। इसके कारण जो मलबा है बहुत स्पीड के साथ नीचे आया।